अरे पता नहीं कहाँ से इतने सारे मच्छर आ जाते हैं। पूरा काट करके डेंगू फैला रखा है। तुम जा करके एक मोर्टीन लाओ ना। ये सही बात बोली है तुमने। ये लो, अब एक भी मच्छर नहीं लगेंगे, सारे के सारे एकदम नीचे से गिर जाएंगे। अब तुम जाकर के कहीं पे घूम सकते हो, इसीलिए रो रहे थे ना। ठीक है चंपा। आज चंपा ने खुद कहा जाकर के घूम के आओ। कितनी अच्छी महक है। आप लोग वीडियो को लाइक कर देना।